बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक घोड़ों के फार्म का विज़िट करवाऊंगा। ये फार्म डिस्ट्रिक्ट लिया की तहसील करोड़ में वाक़ है। इस फार्म में अरबी नस्ल के बहुत कीमती घोड़े मौजूद हैं। मज़ीद जानिए इस वीडियो में। बस अभी हम फार्म पे पहुंचने वाले हैं। इस फार्म में अरबी नस्ल के घोड़े हैं जिनको मेलों के दौरान स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर इन घोड़ों को किला उखाड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इनके लिए स्पेशल ट्रेनर्स हायर किए गए हैं और इनमें से तकरीबन हर घोड़े की कीमत 14 से 15 लाख तक है। इस फार्म में ज़्यादातर सफ़ेद घोड़े हैं जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत हैं। और इन घोड़ों को घुड़सवारी के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। अर्तुगरुल ड्रामा के बाद घोड़ों के शौकीन अफराद में बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इन घोड़ों के लिए स्पेशल एक कमरा तैयार किया गया है। इसमें इनकी स्पेशल खुरलियाँ बनाई गई हैं जो कि सीमेंटेड हैं। उन पे इनको बांधा जाता है और इसी में इनकी खराक डाली जाती है। ये नीचे नज़र आने वाली जगह को खुद नरम किया जाता है ताकि जगह एक तो खुश्क हो जाए और बाकी इस पे घोड़े आराम से बैठ सकें। ये घोड़ों की खुरलियाँ हैं। इसमें इनका चारा डाला जाता है और इसमें नमक भी रखा जाता है जिसको घोड़े चाटते हैं। घोड़ों की हाइट के मुताबिक इन खुरलियों को बनाया गया है। चारे के अलावा घोड़ों को चने जौ वगैरह भी डाले जाते हैं और स्पेशल इनके लिए डॉक्टर भी हायर किए हुए हैं। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।